Hello, my dear students. Welcome to online platform of Chatak Physics. This is Angshuman Sri Chatak, your physics teacher. Pela mane electrostatics and electric current unit ra ame cover up kale electric charge and field, electric potential, aur electric current chapter ta ko bhi ame cover up kari thile. Next, ame aaj gote new chapter start kariba, jota na hochi capacitance. So capacitance got a new concept. I'm electric current padhila pare capacitance padhiba mu koithil tom manku. So jemti previous video manaker kohaitla. So electrical capacitance jo ame padhiba ta pai kon tumku janiba darkar. Previous knowledge tumku kon rahiba darkar seta kouchi. Previous knowledge tumku darkar electric charge, electric field, electric potential ei sob gura upare basic idea rahiba darkar. The previous idea of capacitance for your purburu, tomoko knowledge darkar, electric charge. Previous lecture kuja, seti ochi shagudaku. Dekha description re mo playlist already deichi. Dekhiwa description dekhiniya electric charge and field playlist available achi. Sabo lecture gudaku dekha jute jute doubt rahichi. Electric field e concept bhi amar clear hobaku padibo. Specially clear hobaku padibo Gauss law and its application. Gauss theorem and its application. Eta amaku thoro hobaku padibo. Next concept amaku janibaku padibo electric potential. ये चारिटा जिन सपिला माने न जानिले हमें कैपेसिटेंस डिटेल जानि परिबा नाही. आई होप तुम माने जानि परछ मु कोन कोन कहू छी. गॉस लॉर एप्लीकेशन कहिले को गुडा इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप ऑफ कंडक्टर अलग-अलग पाई कोन कोन हबो इलेक्ट्रिक फील्ड जहां हमें पढ़ी छे तो से सब गुडा को भी हमको स्टडी करिया को पड़िबो. ठीक अछि तो हमें जीबा कैपेसिटेंस पिला माने कैपेसिटेंस कहिला में कोन बुझु छे तो कैपेसिटेंस को भूली जीबा कैपेसिटेंस बोली कोन गोटे नुवा जिन समझ जानी छे भूली जा बिगिनिंग रु स्टार्ट करिबा वर्ड कैपेसिटी रु आसीला कैपेसिटेंस. कैपेसिटी कहिले कोन बुझ जे कोनसी जिन सर गोटे गोटे लोकर कैपेसिटी हमें कहो छे तार काम करिवार कैपेसिटी केते तार पाठ पढिवार कैपेसिटी केते तमरो मन रखिवार मेमोराइज करिवार कैपेसिटी केते हना नै स्पीच दबार कैपेसिटी केते सब एवरी वर्क एवरी फेनोमेनन इज हैविंग सर्टन कैपेसिटी. प्रत्येक फेनोमेनन रो केचि कैपेसिटी रहै छै समिति इलेक्ट्रिकल स्टडी रे इलेक्ट्रिकल फेनोमेनन रो केचि कैपेसिटी अछि. ऑब्वियसली ए कैपेसिटी रिलेट करूछि चार्ज को. दिस कैपेसिटी जो कैपेसिटी विषय हम पढू छै दिस कैपेसिटी टेल्स अस रिगार्डिंग चार्ज. ताले एक जो कैपेसिटी हमें पढ़ीबा ए कैपेसिटी ता हमें चार्ज विषय रे पढ़िले. हां पाठ होजी कैपेसिटेंस रो रिक्वायरमेंट कोन पढ़िला कैपेसिटेंस दरकार कोन पेला माने पाठ को जीबा पूर्व बेसिक जिंस गुडा बेसिक फंडा गुडा तुमको कहूची. हमें यदि चार्ज बढ़ीले चार्ज यदि बढ़ीबा obviously potential भी increase करिबो. जदि हमें चार्ज को increase करले potential भी increase करिबो. electric charge is directly proportional to potential. चार्ज गोटे बढ़ी बढ़ी जीवा गोटे material को हमें चार्ज supply करिबा चार्ज gradually बढ़ी बढ़ी चालुची 1 coulomb 2 coulomb 3 coulomb 4 coulomb 5 coulomb like this. potential accordingly ठी increase ही जाउची. suppose किछि किछि 2 volt, 4 volt, 6 volt, 8 volt, 10 volt, बड़ी बड़ी जाउछ. charge बड़ी बड़ी चलिला accordingly potential भी बड़ी बड़ी चलला. charge आउ potential ला inter relationship किछि अछि त माने जदि गोटे substance को हम charge दउछे it will definitely increase its potential. ताले से charge गुडा से substance निजे hold करिके रखुछि याको मु चार्ज देली चार्ज गोडा ये होल्ड करकी रखिला. बाय दिस चार्ज इट इज इंक्रीजिंग इट्स पोटेंशियल. हां त
ତାମାନେ ମିନିମମ୍ କେତେ ଚାର୍ଜ ଦେବା ମିନିମମ୍ କେତେ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଆସିବ ଚାର୍ଜ ଲ୍ୟାଟର ଇନକ୍ରିଜ୍ ହେଇଯାଉଛି ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଯାଉଛି ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଯାଉଛି ତାମାନେ ଚାର୍ଜ ଆଉ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ରେସିଓ ଗୋଟେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଡେଫିନାଇଟଲି ହଁ ନା ନାଇଁ ବୁଝୁଛି ତୁମର କାପାସିଟି ଅଛି ତୁମକୁ ଦୁଇ ପେଜ୍ ଦେଲି ପଢ଼ିବାକୁ ମନ ରଖିଦେଲା ତୁମର ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିଲା ପାଠ ପାଠ ଦେଲି ପଢ଼ିବାକୁ ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିଲା ପାଠ ହେଲା ଚାର୍ଜ ନଲେଜ୍ ହେଲା ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଚାରି ପେଜ୍ ଦେଲି ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିଲା ଗୋଟେ ପେଜ୍ ଦେଲି ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିଲା ଦୁଇ ପେଜ୍ ଦେଲି ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିଲା ତିନି ପେଜ୍ ଦେଲି ପଢ଼ିବାକୁ ଛଅ ଭୋଲ୍ଟ ହେଇଗଲା ନଲେଜ୍ ଚାରି ପେଜ୍ ଦେଲି ପଢ଼ିବାକୁ ଆଠ ଭୋଲ୍ଟ ହେଇଗଲା ନଲେଜ୍ ତୁମେ ଯେତେ ଯେତେ ମୁଁ ଅଧିକା ପେଜ୍ ଦେଉଛି ପଢ଼ିବାକୁ ତୁମେ ସେତେ ସେତେ ପଢ଼ିକି ଇଏ କରିପାରୁଛ ତା'ମାନେ ତୁମର କାପାସିଟି ଅଛି ପାଠ ପଢ଼ିବାର ମନେ ରଖିବାର ତାହେଲେ ଯେଉଁ ଯେତିକି ଚାର୍ଜ ଯେତିକି ଏମାଉଣ୍ଟର ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିପାରୁଛି ଚାର୍ଜ ବଢ଼ିବା ସହିତ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଯେଉଁ ରେଟ୍ରେ ବଢ଼ୁଛି ତା'ମାନେ ସେ ମେଟେରିଆଲର ଚାର୍ଜ ଧରିବାର କାପାସିଟି ହେଉଛି ସେଇଆ ବୁଝିପାରୁଛ ଗୋଟିଏ ପେଜ୍ ଦେଲେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଦେଉଛ ଘୋଷିକି ଦୁଇ ପେଜ୍ ଯଦି ଦେଉଛି ଦୁଇ ପେଜ୍ରେ ଘୋଷିକି ଦୁଇ ଦିନରେ ଘୋଷିକି ଦେଉଛ ତିନି ପେଜ୍ ଦେଲେ ତିନି ଦିନରେ ଘୋଷିକି ଦେଉଛ ତା'ମାନେ ପର୍ ପେଜ୍ ଗୋଟେ ଦିନ ତୁମର କାପାସିଟି ବୋଲି ମୁଁ ଜାଣିଦେଲି ବୁଝିହେଉଛି ନା ତାହେଲେ ଏଇଠି କାପାସିଟିଟା କେତେ ଏଇଠି କାପାସିଟି ହେଉଛି ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ନା ପ୍ରତ୍ୟେକ କେସ୍ରେ ଦେଖ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ଆସିଯିବ ଯଦି ମୁଁ ରେସିଓ ନେଉଛି ପ୍ରତ୍ୟେକ କେସ୍ରେ ୱାନ୍ ବାଇ ଟୁ ଜାଣିପାରୁଥିବ ବୁକ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଯେଉଁଟା ଦେଲି ପାଠ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ସେଇଥିରୁ ବୁଝିପାରୁଥିବ ଥରଲି ତ କାପାସିଟି କହିଲେ ଆମେ ବେସିକାଲି ବୁଝୁଛେ ଚାର୍ଜ ବାଇ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ବଟ୍ ଏଠି କାପାସିଟିର କନସେପ୍ଟଟାକୁ କ'ଣ ପାଇଁ ଆସିଲେ ତା ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଛୋଟିଆ ଜିନିଷ ଗୋଟେ କହୁଛି ଯେତେକ ମେଟେରିଆଲ୍ସ ଆମର ଅଛି ମେଟେରିଆଲ୍ସ ପିରିୟଡ଼ିକ୍ ଟେବୁଲରେ ଯେତିକ ମେଟେରିଆଲ୍ସ ଅଛି ସେ ମେଟେରିଆଲ୍ସକୁ ତିନିଟା ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆମେ ଡିଭାଇଡ଼ କରିଛେ କଣ୍ଡକ୍ଟର୍ସ ସେମି କଣ୍ଡକ୍ଟର୍ସ ଥାର୍ଡ ଇନ୍ସୁଲେଟର୍ସ ତିନି କାଟାଗୋରିର ମେଟେରିଆଲ୍ସ ଭିତରୁ ସବୁଠୁ ଅଧିକା କରେଣ୍ଟ ଅବଭିଅସ୍ଲି କଣ୍ଡକ୍ଟର ଦେଇକି ଯିବ ସବୁଠୁ କମ୍ କରେଣ୍ଟ ଇନ୍ସୁଲେଟର ଦେଇକି ଯିବ ତାହେଲେ କଣ୍ଡକ୍ଟରର ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଅଧିକା ଅଛି ମୋର ଏଥିରେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଏଥିରେ ଲେସ୍ ବା ନେଗ୍ଲିଜିବୁଲ ଲେସ୍ ଅର୍ ନେଗ୍ଲିଜିବୁଲ କ'ଣ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ ତାହେଲେ ଚାର୍ଜ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ପିଲାମାନେ ଚାର୍ଜ ଏଠି ଦୁଇ ପ୍ରକାର କ'ଣ ଗୋଟେ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ ଆଉ ହେଉଛି ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜ ଚାର୍ଜର ଯେଉଁ କାଟାଗୋରୀ ରହିଲା ମାଇଣ୍ଡଫୁଲି ଶୁଣିବ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ ଆଉ ଗୋଟେ ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜ ବାନ୍ଧି ହେଇକି ଥିବ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ ଗୁଡ଼ା କହିଲେ ଆମର ପଜିଟିଭ ଚାର୍ଜ ହଉ କି ନେଗେଟିଭ ଚାର୍ଜ ହଉ ହଁ ନା ନାଇଁ ସେଗୁଡ଼ାକୁ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ ହେଲା ତା'ମାନେ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଆର୍ ମୋବାଇଲ ଇନ୍ ନେଚର ମାଇଣ୍ଡଫୁଲି ଶୁଣ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଆର୍ ମୋବାଇଲ ଇନ୍ ନେଚର ମୋବାଇଲ ମାନେ କ'ଣ ମୁଭେବୁଲ ହେଲା ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଗୁଡ଼ା ଏମାନେ ମୋବାଇଲ ଇନ୍ ନେଚର ମୋବାଇଲ ମାନେ ମୋସନ କରିପାରୁଥିବେ ଏମାନେ ଇମୋବାଇଲ ମୋସନ କରିପାରିବେ ନାହିଁ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଗୁଡ଼ା ପର୍ଟିକୁଲାରଲି କଣ୍ଡକ୍ଟର ପାଖରେ ହିଁ ଥିବ ଯେଉଁ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଗୁଡ଼ା କାହା ପାଖରେ ଥିବ ଦେ ଆର୍ ଆଭେଲେବଲ ଇନ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟର୍ସ ଓନ୍ଲି ଏଗୁଡ଼ା କାହା ପାଖରେ ଥିବ ଇନ୍ସୁଲେଟର୍ସ ମୋଷ୍ଟ ପ୍ରୋବାବ୍ଲି ଇନ୍ସୁଲେଟର୍ସ ତାହେଲେ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଆଉ ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜ ଭିତରେ ଜାଣିଲେ ତାହେଲେ ଯେଉଁ କାଟାୟନ୍ସ ଆନାୟନ୍ସ ଗୁଡ଼ା ଥିବ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ଗୁଡ଼ା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ସ କେଉଁଥିରେ ଯଦି ମୁଁ ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ନେବି ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ ମାଇଣ୍ଡଫୁଲି ଶୁଣ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଲାଇଟ୍ରେ ଯେଉଁ କାଟାୟନ୍ସ ଆଉ ଆନାୟନ୍ସ ରହିଲା ଆନାୟନ୍ସ ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ଫ୍ରି ଚାର୍ଜେସ୍ ହଁ ନା ନାଇଁ ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜେସ୍ କେଉଁଗୁଡ଼ା ଇନ୍ସୁଲେଟର୍ରେ ଯେଉଁ ଚାର୍ଜ ଗୁଡ଼ା ଅଛନ୍ତି ଇନ୍ସୁଲେଟର୍ରେ ଯେଉଁ ଚାର୍ଜ ଗୁଡ଼ା ଅଛନ୍ତି ସେ ପଜିଟିଭ ଚାର୍ଜ ହେଉ କି ନେଗେଟିଭ ଚାର୍ଜ ହେଉ ସେମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜେସ୍ ବାନ୍ଧି ହେଇକି ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ଫ୍ରିଲି ମୋସନ୍ କରିପାରିବେ ନାହିଁ ଠିକ୍ ଅଛି ତାହେଲେ ଫ୍ରି ଚାର୍ଜ କାହାର ଆସିବ ବାଉଣ୍ଡ ଚାର୍ଜ କାହାର ଆସିବ ଆମେ ଜାଣିଦେଲେ ଠିକ୍ ଅଛି ମେଟେରିଆଲ୍ସ ଯେଉଁ ତିନିଟା କାଟାଗୋରୀ
conductors, semiconductor insulator, conductors ra conductivity high, tamane current maximum jai paribo ta deki kon eta kahi douchi tathabi jodi bhuli jaicho conductors dek ra high conductivity eta mon rakhiba high conductivity conductivity kon current re ami discuss koriche high conductivity insulators insulator hala very less conductivity माने करंट जीवो ना हैला तो हाई कंडक्टिविटी मटेरियल्स रो फ्री चार्जेस अधिका लेस कंडक्टिविटी मटेरियल रो बाउंड चार्जेस अधिका तो फ्री चार्जेस थिले ही करंट जाई करिवो ठीक अछि एग्जांपल्स कंडक्टर जानि छ कॉपर हबो एल्युमिनियम हबो सिल्वर हबो माने सब कंडक्टर सेमीकंडक्टर पय हम गोड एग्जांपल नबा सिलिकॉन जर्मेनियम ए माने सब सेमीकंडक्टर हला कि सेमीकंडक्टर गुडा सिलिकॉन जर्मेनियम हेमन सब सेमीकंडक्टर इन्सुलेटर ऑब्वियसली जोडा वुड रहिबो ग्लास रहिबो क्वार्ट्ज डायमंड एगुडा सब इन्सुलेटर ठीक अछि तले वर्तमान सुधा में जानि देले फ्री चार्जेस कोन बाउंड चार्जेस कोन तो ए फ्री चार्ज आ बाउंड चार्ज को नै कि जो नेक्स्ट कांसेप्ट हमें पढिबा सेटा हला कैपेसिटेंस कौन डिस्कस करी बाबा भाई देखो तो देखिए बाबा से कॉन्सेप्ट जोगुड़ा में डिस्कस करे से गुड़ा आगु को काम रे आसीबो त हम से गुड़ा में प्रीवियसली डिस्कस करे अच्छा गोटा रिलेशनशिप देखि थिले चार्ज आउटपुट पोटेंशियल नो रिलेशनशिप डायरेक्टली रहूची चार्ज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पोटेंशियल गोटे मटेरियल को बा गोटे कंडक्टर को हम यदि चार्ज दबा तहारे तार पोटेंशियल इंक्रीज करिको जानि परछो सेमीकंडक्टर किंबा इन्सुलेटर रा फ्री चार्ज बहुत कम रे पिला मन तमन आमे जे ताको चार्ज दबा तार चार्ज कंटेंट बढीबा बहुत मुश्किल काम काहे किना से माने को भीतर फ्री चार्ज रो सेति के मूवमेंट नाही फ्री चार्ज माने ता भीतर मोबाइल न होंती ताले आमे जदे फ्री चार्ज दबा से माने डोरमेंट हेकि रहिबे आ से माने किछि फंक्शन करि परिबे नाही आ दे कैन नॉट प्रोड्यूस पोटेंशियल जेतु ए माने को भीतर बैंड गैप बहुत कम थाय बैंड गैप कौन सेमीकंडक्टर चैप्टर रे डिस्कस हबो हला कि ए माने को भीतर बैंड गैप बहुत अधिक आथिबो ओथरे सेमीकंडक्टर हो कि इन्सुलेटर हो सो फ्री चार्जेस रा वैल्यू फ्री चार्जेस रा मूवमेंट बा मोबिलिटी मोबिलिटी कौन करंट रे पड़ी छे मोबिलिटी इज हाई सुन मोबिलिटी इज हाई कोथे कंडक्टर कंडक्टर केस रे मोबिलिटी टा हाई तले मु जतबले चार्ज सप्लाई करली ड्यू टू द चार्ज पोटेंशियल इंक्रीज करिवो पोटेंशियल इंक्रीज करिवो तले मिनिमम मु जदी 1 कूलम चार्ज दउची बुझा भला कि 1 कूलम चार्ज देली पोटेंशियल इंक्रीज करिवा को 1 वोल्ट मिनिमम टा सो सबटा मिनिमम 1 कूलम चार्ज सप्लाई करूची आउ सेटा पोटेंशियल इंक्रीज करूची 1 वोल्ट ताहले से सब्सटेंस पुर जदी 1 कूलम टा को 2 कूलम करूची एटा केते गोटे बढीबो बिथि तो मिनिमम टा 1 कूलम चार्ज देले मिनिमम पोटेंशियल हला 1 वोल्ट देन द कैपेसिटी इज इक्वल्स टू कैपेसिटी इज इक्वल्स टू क्यू बाय वी जोटा 1 कूलम बाय 1 वोल्ट तो तुम्हें आश्चर्य हिजो ए फार्मूला आसीला कोठो याको आमे कैपेसिटी बोली काहे की कहूचे किछे व्यस्त होवार नै आमे वर्तमान डायरेक्टली कहिबा जे ए जो रेशियोटा आसुची चार्ज बाय पोटेंशियल ताको गोटे कांस्टेंट क्वांटिटी नोचे दैट कांस्टेंट क्वांटिटी इज नोन एज कैपेसिटी और कैपेसिटेंस चार्ज आउ पोटेंशियल और रिलेशनशिप गोटे कांस्टेंट क्वांटिटी आसीबो ऑलवेज फॉर कंडक्टर्स जा पई हमें चार्ज ऑफ कंटेंट जते बड़े बड़े चलीबा अकॉर्डिंगली पोटेंशियल से इंक्रीज करैबो हला सेही कैपेसिटी सेही टेंडेंसी जो मटेरियल रथिबो से मटेरियल को हमें कैपेसिटेंस प्रॉपर्टी शो करूची बोली कहिबा से प्रॉपर्टी जहर नाही से टेंडेंसी जहर नाही से कैपेसिटर नो बा कैपेसिटेंस नेचर ता पखरे नाही बोली कहिबा ताले व्हाट इज कैपेसिटेंस एबे जानिबा बुझी परचो व्हाट इज कैपेसिटेंस जदि हमको पचरा जाए कौन कहिबा तो कैपेसिटेंस इज ए प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर कैपेसिटेंस
is a property of conductor by virtue of which it holds electric charges. In order to increase potential टा को increase करा accordingly जेते charge supply करीबा सेते potential increase हबो एटा कहला capacitance तो लो capacitance हला एटा property तामने charge by potential कोटे constant quantity आशिबो charge by potential तामने charge को से store करूची केते amount रो charge को से store करूची बुझा बोलो कि केते amount रो charge को से store करूची conductor निजो भीतरे charge stored for potential difference potential difference एटा गोटे कांस्टेंट क्वांटिटी आसीबो जो कांस्टेंट क्वांटिटी को आमे सिंबल दउ जे सी एटा होचे कैपेसिटर ताको सिंबल दउ जे सी ता माने क्यू बाय वी इज इक्वल्स टू सी एटा फार्मूला किंतु कथा आसीला कैपेसिटर जिंसोटा कोण बा कैपेसिटेंस प्रॉपर्टी कोण why we need such property thala ki ame kon pai e prakar property ra requirement rahu jam pakhare ame kon pai darkar kurche jinsa ku vartaman bujhiba to pila man capacitor ode charge holding device capacitance it is the property jemite resistance थिला प्रॉपर्टी रेजिस्टर होची डिवाइस बा एलिमेंट समिति कैपेसिटेंस होची प्रॉपर्टी कैपेसिटर होची एलिमेंट जो एलिमेंट ए प्रॉपर्टी देखैबो हमें तो कैपेसिटर बोली कहिबा त माने कोन केवल कैपेसिटर ही कैपेसिटेंस देखैबो नाही कैपेसिटेंस प्रॉपर्टी समस्त देखि परिबे गोटे कंडक्टर रो भी कैपेसिटेंस अछि जे चार्ज होल्ड करि परला अकॉर्डिंगली चार्ज होल्ड कला बळ को तार पोटेंशियल इंक्रीज होउछि ताहाले हमें ताको कैपेसिटेंस सो प्रॉपर्टी शो करछि बोली कहले तो आर्टिफिशियली हमें कैपेसिटेंस बनै परिबा हलाकि ताको हमें कैपेसिटर बोली कहिबा बा तार आ गोटे ना अछि कंडेंसर बोली कहउछे बिकॉज़ इट कंडेंस इलेक्ट्रिक चार्ज गुडा को कंडेंस करिक नि जे भीतर रखुची त ताको कंडेंसर बोली मध्य आमे कहू चपिला माने थोरली सुनिबो जहा जा कहूची वेरी इंपोर्टेंट हला तो कैपेसिटर कोन कंडेंसर कोन हले कैपेसिटर रिक्वायरमेंट कोन कथा कहली जे कैपेसिटर हम पाखरे कोन पई दरकार पडला कैपेसिटर रो नीड कोन बा कैपेसिटेंस प्रॉपर्टी रो नीड कोन आमे देखिबा पिला माने घरु को जो आसुची सप्लाई कहली डोमेस्टिक सप्लाई इलेक्ट्रिक करंट रे कहितले डोमेस्टिक सप्लाई इज 220 रु 240 वोल्ट एति के वोल्ट वोल्टेज टाइट करंट जति के आसुची हमर अल्टरनेटिंग करंट पाका पाके 5 हला के 5 या 10 एम्पियर ए रेंज रो वैरायटी रहउछ हला कि तो ए रेंज रो रुहे आमे एमिति किछ इंस्ट्रूमेंट अछि जो माने अधिका करंट ड्रॉ करूछंती कोटा बडो बडो इंस्ट्रूमेंट एसी कोटा एयर कंडीशनर जोटा हला कि कूलर
ଫ୍ୟାନ୍ ମୋଟର ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ହାଇ କରେଣ୍ଟ ଡ୍ର କରିବେ ଦେ ୱିଲ୍ ଡ୍ର ହାଇ କରେଣ୍ଟ ଅଧିକା କରେଣ୍ଟ ଡ୍ର କରିବେ ପିଲାମାନେ ଅଧିକା କରେଣ୍ଟ ଡ୍ର କରିବେ ମିନ୍ସ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜଟା ବି ହାଇ ହେବ ନା ତା'ମାନେ ଅଧିକା ଏମାଉଣ୍ଟର ଚାର୍ଜ ଫ୍ଲୋ ହେବା ଦରକାର କିନ୍ତୁ ଏତେ କରେଣ୍ଟ ତ ଆସୁନାହିଁ ଏତେ କରେଣ୍ଟ ଯିବ କେମିତି ବୁଝିପାରୁଛ ତେଣୁ ଅଧିକା ଚାର୍ଜ ଯିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଅଧିକା କରେଣ୍ଟ ଆସିବ ସରି ଅଧିକା କରେଣ୍ଟ ଦେବା ପାଇଁ ହେଲେ ଅଧିକା ଚାର୍ଜ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜଟା ଅଧିକା ହେବା ଦରକାର ତାହେଲେ ଚାର୍ଜ ଆମେ ଅଧିକା କରିପାରିଲେ ତାହେଲେ ଇଏ ହାଇ କରେଣ୍ଟ ଆକୁ ଦେଇପାରିବା ବୁଝିପାରୁଛ କିରେ ଚାର୍ଜ ଆଣିବା କେଉଁଠୁ ଆମକୁ ତ ଯେତିକି ଆସୁଛି ଆମେ ସେତିକି ଦେବା ହଁ ନା ନାହିଁ ମାସକୁ ଆମେ 10,000 ଟଙ୍କା ରୋଜଗାର କରୁଛୁ ଜଣେ ଲୋକ ତା'ର ଖର୍ଚ୍ଚ ବାର୍ଚ୍ଚ ଯାଇକି କ'ଣ ରହୁଛି କ'ଣ ନାହିଁ ସେଇଟା ଭଗବାନଙ୍କୁ ଜଣେ କିନ୍ତୁ ତାକୁ ଦରକାର ମାସ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସରେ ଗୋଟେ ସମୟରେ ତାକୁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ପଇସା ଅଧିକା ରଖିବା ଦରକାର କେଉଁଠି ଗୋଟେ 50,000 ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ କେଉଁଠି ଗୋଟେ 100,000 ଡିପୋଜିଟ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କେଉଁଠି ଦେବ ସେ ଆଣିକି ସେ ତ ମାସକୁ 10,000 ରୋଜଗାର କରୁଛି କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ତାହେଲେ ସେ ମାସର ରୋଜଗାରକୁ ସଞ୍ଚୟ କରି ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ ତାହେଲେ ସେଇ ଯେଉଁ 10,000 ଆସୁଛି ସେ 10,000 ଟଙ୍କାକୁ ସେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଦେଇକି ଆଣିବ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ ଦେଇକି ଟଙ୍କା ଯେତେବେଳେ ଆସିବ ଯେତିକି ଦରକାର ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଲା ବଳକା ସଞ୍ଚୟ ହୋଇକି ରହିଲା ସେ ସଞ୍ଚୟ ହେଇ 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 50,000 ହୋଇଯିବ ସେମ୍ କନସେପ୍ଟ ଏଠି କାମ ଦେବ ତେଣୁ କାପାସିଟର ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ ଭଳି କାମ କରିବ କାପାସିଟର ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ ଭଳି କାମ କରିବ ମାଇଣ୍ଡଫୁଲି ଶୁଣ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ କାପାସିଟର ଦେଇ ଚାର୍ଜଗୁଡ଼ା ଯେତେବେଳେ ଫ୍ଲୋ ହେବ ଆସିବ ଯେତିକି ଦରକାର ୟୁଜ୍ ହେବ ସବୁଗୁଡ଼ା ସେ ଆସିବ ନାହିଁ ତାହେଲେ ବାରମ୍ବାର ଚାର୍ଜ ଗୁଡ଼ା କାପାସିଟର ଦେଇକି ଆସିଲା ବେଳେ କାପାସିଟରର ଡିସଚାର୍ଜିଂ ରେଟ୍ଟା ହାଇ କାପାସିଟର ଚାର୍ଜ ଧରିକି ରଖେନି ଚାର୍ଜ ଇମିଡ଼ିଏଟଲି ସେ ଷ୍ଟୋର କରିବ ଇମିଡ଼ିଏଟଲି ଚାର୍ଜ ଡିସଚାର୍ଜ କରେ ତ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜଟା ହାଇ ହୋଇଯିବ ତ ଅଲ୍ଟିମେଟଲି ଆମେ ହାଇ କରେଣ୍ଟ ପାଇବା ଯଦି ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜଟା ହାଇ ହୋଇଗଲା ଏଇଟା ହାଇ ସୋ ହାଉ କ୍ୟାନ୍ ୱି ଆଚିଭ୍ ଦିସ୍ ୱି କ୍ୟାନ୍ ଆଚିଭ୍ ଦିସ୍ ବାଏ କନେକ୍ଟିଂ ଏ କାପାସିଟର ଇନ୍ ଦ ସର୍କିଟ୍ ଯାହା ହଉ ଯେଉଁଟା ବି ଆମେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିବା ଫ୍ୟାନ୍ ହଉ ମୋଟର ହଉ ଦେଖ ସବୁଠି କାପାସିଟର ଲାଗିଛି କାପାସିଟର କ'ଣ କରେ ଚାର୍ଜ ହୋଲ୍ଡ କରିକି ରଖେ ହୋଲ୍ଡ କରିକି ରଖେ ଯେତେବେଳେ ଚାର୍ଜର ଫ୍ଲୋଟା ଅଧିକା ହୋଇଯିବ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋଟା ଅଧିକା ହୋଇଯିବ ବୁଝିପାରୁଛ ଆରେ ଚାର୍ଜଟା ଏମିତି ଯାଉଛି ପାଣି ସିମ୍ପଲ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେବା ପାଇପ୍ରେ ପାଣି ଯାଉଛି ଯାଉଛି ନର୍ମାଲି ପାଣି ପଡ଼ୁଛି କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯଦି ଏମିତି ଗୋଟେ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା ପାଣିକୁ ଧରିକି ରଖିଲା ବାଲା କିଛି ଗୋଟେ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଛି ବୁଝିପାରୁଛ କ'ଣ ସିଷ୍ଟମ୍ ପାଣି ଆପେ ଆପେ ଆସୁଛି ପାହାଡ଼ରୁ ଆପେ ଆପେ ଆସୁଛି ବା କୂଅରେ ଅଛି ପାଣି ସେଇଟା ସ୍ଲୋ ସ୍ଲୋ ଆସୁଛି ପାଣି ପାଣିକୁ ଧରିକି ରଖିଲା ବାଲା ଗୋଟେ ସିଷ୍ଟମ୍ କରିଦେବା କ'ଣ ଟାଙ୍କିରୁ ଆସିଲା ବେଳେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆସୁନି ଗୋଟେ ଟ୍ୟାପ୍ ଲାଗିଛି ସେ ଟ୍ୟାପ୍ଟା ପାଣିକୁ ଧରିକି ରଖୁଛି ଯେତେବେଳେ ଟ୍ୟାପ୍ ଖୋଲୁଛେ ପାଣି ଆସୁଛି ଟ୍ୟାପ୍ ନ ଖୋଲିଲେ ପାଣି ଆସୁନି ତେଣୁ ସେତିକିବେଳେ ଟ୍ୟାପ୍ଟା ଜୋର ଖୋଲିଲେ ଜୋର ପାଣି ଆସୁଛି ଅଳ୍ପ ଖୋଲିଲେ ଅଳ୍ପ ପାଣି ଆସୁଛି ବୁଝିପାରୁଛ ତେଣୁ କାପାସିଟର ଗୋଟେ ସେଇଭଳିଆ ଫଙ୍କସନ୍ କିଛି କରେ ଏବେ ଗୁଡ଼ା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଲି ଜାଣିପାରୁଥିବ ଯେ କାପାସିଟର ଗୋଟେ ଆକାଉଣ୍ଟ ଭଳି କାମ କରେ ଯେଉଁଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ଚାର୍ଜକୁ ଷ୍ଟୋର କରିକି ରଖେ ଆଉ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜକୁ ସେ ଇନକ୍ରିଜ୍ କରାଏ କ୍ଲିଅର ଆଚ୍ଛା ତାହେଲେ ଯେତେ ଚାର୍ଜ ଅଧିକା ଷ୍ଟୋର କରିକି ରଖିବ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ବଢ଼ିବ ବୁଝ କନସେପ୍ଟ ବୁଝ ଯେତେ ଚାର୍ଜ ଅଧିକା ଷ୍ଟୋର କରିକି ରଖିବ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ବଢ଼ିବ ଯେତେ ଅଧିକା ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ହେବ କରେଣ୍ଟ ସେତେ ବଢ଼ିବ ହଁ ନା ନାହିଁ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ବଢ଼ିଲେ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଫ୍ଲୋ ଅଫ୍ ଚାର୍ଜ ବଢ଼ିଲା କରେଣ୍ଟ ବଢ଼ିଲା ହଁ ଭେରି କ୍ଲିଅର ତାହେଲେ ଚାର୍ଜ ଡିପୋଜିସନ କାପାସିଟାନ୍ସ ଯେକୌଣସି କଣ୍ଡକ୍ଟର ଉପରେ ହେବ ସେଇଟାକୁ ସେଇ ପ୍ରପର୍ଟିଟାକୁ ଆମେ କହିଲେ କାପାସିଟାନ୍ସ ହେଲା କି ତାହେଲେ କାପାସିଟାନ୍ସ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରପର୍ଟି ଅଫ୍ ଦି କଣ୍ଡକ୍ଟର ବାଇ ଭାର୍ଚ୍ୟୁ ଅଫ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ଇଟ୍ ହୋଲ୍ଡସ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ଚାର୍ଜେସ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ଚାର୍ଜ ତା ଉପରେ ଡିପୋଜିଟ୍ ହେବ ବା ହୋଲ୍ଡ କରିକି ରଖିବ ହେଲା କି ଇନ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଟୁ ଇନକ୍ରିଜ୍ ଦ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଆକର୍ଡ଼ିଂଲି ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲିବ ହଁ ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା ହେଲା କାପାସିଟାନ୍ସ ପ୍ରପର୍ଟି କ'ଣ ଜାଣିଲେ କାପାସିଟର ହେଉଛି ଗୋଟେ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଆର୍ଟିଫିସିଆଲି ଆମେ ଡିଜାଇନ୍ କରିବା ହେଲା କି ତାକୁ ଆମେ କାପାସିଟର ବୋଲି କହିବା ତାହେଲେ କାପାସିଟାନ୍ସର ମାଥମେଟିକାଲ ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ ଆସିଲା କାପାସିଟାନ୍ସ ଇଜ୍ ମାଥମେଟିକାଲି ଗିଭେନ୍ ବାଏ
चार्ज स्टोर्ड पर पोटेंशियल तमारे कैपेसिटेंस गोटे फैक्टर एटा गोटे फैक्टर जोटा केते चार्ज स्टोर होची पर केते पोटेंशियल डिफरेंस एतिकी पोटेंशियल डिफरेंस पिछा केते चार्ज स्टोर हला बुझि परछ तमु कहि गोटे पेज पढिया को देले गोटे दिन मन रखुछ दुई पेज देले दुई दिन मन रखुछ तीन पेज देले तीन दिन रे पढि के मन रखुछ ताले चार्ज स्टोर टा को मु कंपेयर करली कहा सहित पेज सहित केते दिनर मन रखुछ बा केते नॉलेज गेन करछ सेटा पोटेंशियल को सहित कंपेयर करली ताले चार्ज स्टोर बा केते पेज देली पोटेंशियल डिफरेंस केते नॉलेज गेन हला एको रेशियो ने भी तमो रेशियो ला सबले 1 आछि हला त माने सेटा गोटे कांस्टेंट क्वांटिटी तणु तमर कैपेसिटी अछि चार्ज को गेन करकी बुझा बोल कि तमर कैपेसिटी अछि गोटे कंडक्टर रा कैपेसिटी अछि चार्ज गेन करकी पोटेंशियल को इनक्रीज करबा पय त माने द एबिलिटी ऑफ ए कंडक्टर टू इनक्रीज और रेज इट्स पोटेंशियल बाय गेनिंग द चार्ज इज नोन एज कैपेसिटेंस अति सिंपल जिनस एमिति भी कहि परबा लेखु छी माइंडफुली देखिबो कोन कहला एटा एटा कहले ऑफ कंडक्टर एबिलिटी ऑफ कंडक्टर टू रेज इट्स पोटेंशियल पोटेंशियल बाय गेनिंग चार्ज चार्ज गेन करके पोटेंशियल को इनक्रीज करिवार रेंज करिवार जो एबिलिटी सेटा होची कैपेसिटेंस फार्मूला सी इज इक्वल्स टू क्यू बाय वी चार्ज पर यूनिट पोटेंशियल हला तो एठी आउर गोटे जिंस आसिला कैपेसिटर डिवाइस टा कोन करे हला एटा बुझी परछ ले भाईवा कैपेसिटर डिवाइस टा कोन करे कैपेसिटर डिवाइस हला से कैपेसिटेंस प्रॉपर्टी थिबा गोटे एलिमेंट जोटा चार्ज को स्टोर करे हला स्टोर्स कैपेसिटर स्टोर्स इलेक्ट्रिक चार्जेस टेम्पोररीली एंड रिलीज देम इमीडिएटली कॉन्सेप्ट बुझी पारुछ इमीडिएटली से चार्ज को सॉरी टेम्पोररी पई चार्ज स्टोर करे परमानेंटली चार्ज स्टोर करे नि पिला माने परमानेंटली चार्ज को जे स्टोर करे ताना कोन से होची सेल बा बैटरी जते दिन जामे ताको यूज न करिचे से चार्ज को सेम से स्टोर करके रखेथिबो किंतु कैपेसिटर चार्ज स्टोर कला चार्ज ताको देले डिपॉजिट हला ता भितरे चार्ज पॉजिटिव आउ नेगेटिव दुटा देखो जो पर्यंत आमे कबे आमे नबा ता भितर चार्ज अपेक्षा करतिबो ना से जगिबो नि इमीडिएटली से डिस्चार्ज कर दबो चार्ज को इमीडिएटली डिस्चार्ज कर दबो कैपेसिटर दुकान मान कर जीवो चेक करबो देखबो नेक्स्ट वीडियो रे त मु कैपेसिटर देखैबी पूरा स्पार्क करके देखैबी वीडियो रे केमिति कैपेसिटर काम करची प्लग रे लगे के हमें देखबा पूरा ठीक अछि त कैपेसिटर इमीडिएटली केमिति काम करे कोन करे सेटा देखबो ह तल मैथमेटिकल हमें फार्मूला जानले कैपेसिटेंस इज द रेशियो ऑफ चार्ज स्टोर्ड पर यूनिट पोटेंशियल डिफरेंस C is equals to Q by V. ताले minimum 1 coulomb charge जदी store होची per 1 volt potential difference. ताले capacitance सब ताको आमें लेखिवा 1F. बा ताको 1 farad बोली कुहा चाहे. 1F. हला? ताले capacitance टारो unit हला farad है चुर जानिले. ताले capacitance ताही जिब 1 farad जेतबेले 1 coulomb charge 1 volt potential across restore हबो capacitance हे जबो 1 farad बुझी परुछ अच्छा farad is the unit of capacitance ए जो farad जानिले this is the unit of capacitance farad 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 एटा होची unit of capacitance capacitance or unit ताको हमें फराड कहले ताले जदी पचरा जीवो फराड रा फार्मूला कोन
फाराड इक्वल टू सिंपली कहिबो फाराड इक्वल टू कूलम्ब बाय वोल्ट कूलम्ब बाय वोल्ट तले कूलम्ब इक्वल टू फाराड इनटू वोल्ट कूलम्ब इज इक्वल्स टू फाराड इनटू वोल्ट हला डेफिनेशन गुडाई डेफिनेशन हमें कहिले कैपेसिटेंस रो अमाउंट ऑफ चार्ज रिक्वायर्ड टू रेज इट्स पोटेंशियल बाय यूनिट वोल्ट बाय अमाउंट ऑफ कूलम्ब रिक्वायर्ड कूलम्ब कहले चार्ज को ही बुझौछि हला कि अमाउंट ऑफ कूलम्ब रिक्वायर्ड टू रेज इट्स पोटेंशियल बाय यूनिट वोल्ट एटा कहले बे हबो 1 फराड इक्वल टू 1 वोल्ट सॉरी 1 कूलम्ब बाय 1 वोल्ट एटा कोई यूनिट पिला माने बारंबार कहूछि मुंडर रखिबो एसआई यूनिट दिस इज एसआई यूनिट एसआई यूनिट कोन तमे जानिछ इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट एसआई यूनिट तो नेक्स्ट आमे यार सीजीएस यूनिट कोन देखिबा देखु चाहिथि हला कैपेसिटेंस कोन जानलो फार्मूला आमे लिखि देइछे हला तो सीजीएस यूनिट कैपेसिटेंस रो कोन देखिबा फार्मूला माइंड रहिबो चार्ज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पोटेंशियल सब बेले एट एवरी टाइम इलेक्ट्रिक चार्ज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल देन रेशियो ऑफ द चार्ज एंड पोटेंशियल इज कैपेसिटेंस या कैपेसिटी वी कैन से सो फार्मूला पहले एक लिखा है सी इज इक्वल्स टू क्यू बाय वी है ना बुझे क्यू बाय वी कैपिटल क्यू बाय कैपिटल वी व्हाट एवर चार एक चल सो फराड एसआई यूनिट है इतनी सीजीएस सिस्टम रे मुझे लिखी सीजीएस दुटा यूनिट आस गए इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट गोटे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट होटा कूलम ईएसी यूनिट वन स्टार्ट कूलम वन स्टार्ट वोल्ट वन स्टार्ट कूलम बाय वन स्टार्ट वोल्ट हो स्टार्ट फराड वन स्टार्ट कूलम बाय वन स्टार्ट वोल्ट इज इक्वल्स टू वन स्टार्ट फराड ठीक अच्छे ईएमयू यूनिट कौन देखा ईएमयू ईएमयू स्टार्ट कूलम बदल आब कूलम वन आब कूलम बाय वन आब वोल्ट इज इक्वल्स टू वन आब फराड जापार सिस्टम ऑब्वियसली यूनिट गुड़ा को कैलकुलेशन कला बेल आम ये मेथड रेटा जाच हाँ अच्छा ठीक अच्छे तो पे तुम्हें टास्क है तुम्हें टास्क कमेंट लिख मत इमीडिएटली कमेंट लिखिक मत जन जो न बुझीपार कमेंट कर जो वन फराड केते स्टार्ट फराड कमेंट जन है वन फराड केते स्टार्ट फराड डायरेक्ट तुम्हारो यूट्यूब कमेंट रे जनइबो लाइव कमेंट नहो वन फराड केते स्टार्ट फराड ओके सिंपली सेम वन फराड केते आब फराड ओके अगेन वन स्टार्ट फराड आउ आब फराड विथ ए रिलेशन कौन वन स्टार्ट फराड इज इक्वल्स टू केते आब फराड होची ए तीनटा जिनस कहिबो ठीक अछि अच्छा मुझे जो डायमेंशनल फॉर्मूला बाहर करी पे आज बहुत सिंपल जिनस पढ़ुचे जस्ट इंट्रोडक्शन टू कैपेसिटेंस डायमेंशनल फॉर्मूला मुझे पढ़वी कैपेसिटेंस माइंड रे तुम रही जाइए ना बर्तमान सुधा व्हाट इज कैपेसिटेंस एबिलिटी ऑफ ए कंडक्टर टू स्टोर द इलेक्ट्रिक चार्जेस टू रेज इट्स पोटेंशियल हाँ बा चार्ज स्टोर्ड फॉर पोटेंशियल रेज्ड ठीक अच्छे तो डायमेंशनल फॉर्मूला कैपेसिटेंस रो क्यू बाय वी फॉर्मूला पके बाहर करिबा तो अच्छा किम सिंपली कैलकुलेट करिबा कोइची डायमेंशन पई मात्र 4टा कि 5टा क्वांटिटी मन रखिबो बाकी किछि आउ दरकार नाही हला कि पोटेंशियल टा को लिखि परिबा w बाय q तले एटा हे गला q स्क्वायर बाय w तले q होछि at a1 t1 रो होल स्क्वायर w वर्क डन हला m1 l2 t माइनस 2 जदि हिसाब कले कैपेसिटेंस रो डायमेंशनल फार्मूला आसी जीवो एम माइनस वन एल माइनस टू टी फोर टी माइनस टू अपरू गले प्लस टू ए टी स्क्वायर टी फोर
ए टू है बुझिपारल क्लीयरली जापार पाने यहाँ हूँ आमर डायमेंशनल फॉर्मूला कैपेसिटेंस रो सो आ गोटे कनसेप्ट अच्छी छोटिया कनसेप्ट रेसिप्रोकल ऑफ कैपेसिटेंस कौन कहवा रेसिप्रोकल ऑफ कैपेसिटेंस वन बाय सी ताको एस बोली नवा सिंबल जहाँ को आम इलास्टांस बोली कहूँ इलास्टांस तार यूनिट कौन हम यूनिट हम फाराड इनवर्स डायमेंशनल फॉर्मूला ऑब्वियसली लिख पार सिंपली उल्टा ही एम वन एल टू टी माइनस फोर ए माइनस टू हाँ रेसिप्रोकल ऑफ कैपेसिटेंस तम मैंने वी बाय क्यू हो इलास्टांसटा वि बाय क्यू से क्यू बाय वि होता एटा वि बाय क्यू जानपार ठीक अच्छे क्लीअर है पाने जापार इतनी आउ कि स्मलर यूनिट्स अच्छी कैपेसिटर कि स्मलर यूनिट्स जो गुड़ाक आम यूज करूचे आम इंडस्ट्रियल सेक्टर में डे टू डे लाइफ यूज हो स्मलर यूनिट्स कौन कौन इंपोर्टेंट जिन गुड़ा कहुच एटा तुम कह मन अच्छी स्मलर यूनिट्स मुझे लिखुच स्मलर यूनिट्स कौन कौन मिली फाराड वन मिली फाराड हम कत टेन टू दि पावर माइनस थ्री फाराड अच्छा नानो फाराड सर नानो एगर माइक्रो लिख माइक्रो फाराड टेन टू द पावर माइनस सिक्स फाराड नानो फाराड टेन टू द पावर माइनस नाइन फाराड ठीक अच्छे पिको फाराड टेन टू द पावर माइनस ट्वेल्व फाराड जापार पाने कैलकुलेशन सब ठीक अच्छे सो बेसिक्स जाने दिस इज बेसिक्स ऑफ कैपेसिटेंस कौन जस्ट एन इंट्रोडक्शन तो कैपेसिटर कौन ता भितर कौन थाए कैपेसिटर रो बाकी सब यूज कौन कैपेसिटर केमिते फंक्शन करे वैरायटी टाइप्स ऑफ कैपेसिटर्स सब विषय आम डिटेल जानवा डिटेल स्टडी करवा टिल देन स्टे कनेक्टेड विथ माय चैनल चेतक फिजिक्स ओके लाइक कर सब्सक्राइब कर लगे शेयर कर तुम फ्रेंड्स मान भितर है जहाँ भी आम स्टडी करे ताको थोरली देख कमेंट कर इमीडिएटली जो भी न जापार ठीक अच्छे ओके आई होप पढ़ापढ़ी कर मन देखिए घरे डोंट इग्नोर योर स्टडीज एग्जाम इज वेरी नियर ओके थैंक यू।